इन बुतों को तोड़ दिया था इसीलिए इनको कहते हैं मौलिया अल्लाह असफिया कुरान कहता है इनको अतकिया कहता है सालहीन कहता है ये हस्तियां वो हैं जो खुदाई रंग में रंग गई जब खुदा का रंग चढ़ गया तो फिर उनको आप बंदा नियम कहते हैं मजहरे नूर खुदा कहते हैं नायब रसूल कहते हैं रोदुलम्बिया कहते हैं गौसलाजम कहते हैं तो हम इस रास्ते पर चलने की कोशिश करें तो ये कोई वजह नहीं है कि कामयाबी ना हो दुनिया के हम सारे कामों में कोशिशें नहीं करते कामयाब हो जाते हैं कोशिश करते हैं कि मैंने मकान बनाना है बना लेते हैं कोशिश करते हैं कार लेनी है ले लेते हैं कोशिश करते हैं कि मैंने इम्तहान देना है डिग्री लेनी है ले लेते हैं दुनिया का हर काम हम करना चाहते हैं तो कोशिश करते हैं मेहनत करते हैं और हासिल हो जाता किला लेना है मुरबा लेना है ट्रैक्टर लेना है हर काम हम कर लेते हैं अल्लाह के रास्ते पे चलना हो तो सौ बहा यह है नफ्स की चलाकियाँ होशियारियाँ अंदर से जो वो मक्कार बैठा हुआ है इस पर गलबा पाना इसकी मुखालफत करना ये दुनिया का सबसे बड़ा काम है जिसे रसूल अल्ला वरमाया जहाद अकबर ये साहबा हम जहाद असगर से जहाद अकबर की तरफ लौट रहे हैं साहबा ने कहा यार सुनना वो कौन सा जहाज है ये छोटा जहाज है इतने बंदे शहीद हो गए हमारे भी इतने शहीद हो गए उनके भी कत्ल हुए ये छोटा जहाज है आपने सरना हाँ इससे भी बड़ा जहाज है वो जहाज भी नफ्स है अपने नफ्स के खिलाफ लड़ना ये जो रमज़ान मुबारक का महीना है ये इसी बात की तो प्रैक्टिस है कि तस्किया नफ्स हासिल करो हमारे माशरे के अंदर क्या है ये मुसलमान दूसरे मुसलमान को बर्दाश्त ही नहीं करते खानदानों में लड़ाइयां ख़त्म ही नहीं होती झगड़े ख़त्म ही नहीं होते दूरियां, नफरतें और ये मोहम्मद रसूल ने तो ये बातें इनसे रोका था हर वो काम जिससे रोका अल्लाह रसूल ने आज मुसलमान वही काम कर रहे हैं कौन सा काम था जो रसूल वसल्लम बंद करवा कर गए और आज हो नहीं रहा लाला मोहम्मद रसूल्ला पढ़ने वाले वो सब कुछ कर रहे हैं जिन कामों की ममानियत की थी शराब हराम हुई आज मुसलमान पी रहे हैं कि नहीं अर राशि मुर्तशी के ला फिर रिश्वत देने वाला रिश्वत लेने वाला दोनों जहनमी हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस की कोई वैल्यू है मुसलमानों में मुसलमान ही रिश्वत दे रहे हैं मुसलमान ही ले रहे हैं तो फिर अल्लाह की रहमतें कहाँ से हाजिर होंगी अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया कि ये जहन्नमियों का मुल्क है ऐसा है कि नहीं है कि जहां जहन्नमी है सोचे ही जहन्नमियों वाली है दोस्ती वाली है मगर कौन परवाह करता है अल्लाह रसूल की ना यहाँ अल्लाह की कोई वैल्यू है ना रसूल पाक की मस्जिदें वीरान पड़ी हैं और दस मुहर्रम को हलीम खा के हम सो जाएंगे कि अल्लाह खैर इमाम हुसैन का हक अदा कर दिया हमने ये तलख बातें हैं जो मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ क्योंकि ये दरबार आलिया मलंगियाँ दरबार मोहम्मदिया है इस दरबार से बत्तीस सालों से हुसैनियत का पैगाम घर घर पहुंचाया जा रहा है लाखों मुसलमानों तक यह पैगाम पहुंच चुका है पाकिस्तान में कोई का ऐसी होगी जिसको अल्लाह ने यह नेमत अता फरमाई होगी हजारों आस्थाने हैं हजारों पीर हैं हजारों दरबार हैं मगर ये दौलत ये नेमत रिश्त हदायत की ये किसी को नसीब उंगलियों पर गिनी जा सकती है पूरे पाकिस्तान का फौज लगा लें आप देख लेंगे बातें और दिखावे और तमाशे नमद व ये आपको हर जगह नजर आएगी बनावटें वो फकर मोहम्मदी तलाश करना चाहोगे तो कहीं नज़र नहीं आएगा बड़े बड़े अलिया अल्लाह की औलादे कोई सियासतों में गुप हैं कोई लालच के अंदर पड़ा होगा कोई दौलतों का पुजारी है कोई वजारतों का पुजारी है हकीकत मोहम्मदी वो जिसके पैरोकार थे इनके बड़े बुजुर्ग जिनके मजारात के अंदर जो मदफन हैं उनकी तालीमात के सहारा उल्ट तो अलहमदिल्ला ये खानका वो खानका है